नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश कुमार हाजिर हुआ हूँ एक नई जानकारी के साथ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी, बलगम और सर्दी से बचाव के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। कई बार मौसम के बदलाव की वजह से गले में खराश हो जाती है। इसके अलावा कोई ठंडी चीज़ खाने से भी गले की समस्या हो सकती है। ऐसे में गले की खिंच और बलगम को कुछ घरेलू उपायों से भी दूर कर सकते हैं। आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। शहद और अदरक का सेवन करने से शहद को गले की खराश और कफ दूर करने में काफ़ी कारगर माना गया है। इसे अगर आप अदरक के साथ खाते हैं, इसे सर्दी, जुकाम और बलगम की समस्या भी ठीक हो जाती है। आप अदरक को घिस लें और उसमें 2 चम्मच शहद मिला लें। अब इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार खाएं। गुड़ और अदरक। अगर आपको ज़्यादातर कफ खांसी की समस्या रहती है तो आप रोज़ाना अदरक और गुड़ खा सकते हैं। इससे सर्दी, खांसी और गले के कफ में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। इसके लिए आप अदरक को गैस पर गर्म कर लें और घिस लें। अब गुड़ को थोड़ा मुलायम करके अदरक में मिला लें। इसे खाने से आपके गले को काफ़ी आराम मिलेगा। नींबू और प्याज का रस। अगर आपकी छाती में बलगम जमा है तो आप प्याज और नींबू का रस इस्तेमाल कर सकते हैं। कफ को दूर करने का ये काफ़ी अच्छा उपाय है। इसके लिए आप प्याज को छीलकर पीस लें। अब इसमें नींबू का रस मिलाकर इसे एक कटोरी में उबाल लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर पी लें। इसे पीने से आपको काफ़ी राहत मिलेगी। शहद और काली मिर्च। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जिससे शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता मिलती है। इसके अलावा खांसी और बलगम की शिकायत होने पर भी काली मिर्च का इस्तेमाल करना चाहिए। आप काली मिर्च को पीस लें। अब इसमें 1 चम्मच शहद डालकर इसे थोड़ा सा गर्म कर लें। इसे आप सुबह शाम खा सकते हैं। कच्ची हल्दी। हल्दी गर्म तासीर की होती है, इसलिए कफ और खांसी होने पर हल्दी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। औषधीय गुणों से भरपूर हल्दी का सेवन करने से जुकाम में आराम मिलता है। इसके अलावा खांसी और बलगम होने पर भी कच्ची हल्दी खाने की सलाह दी जाती है। इसके लिए कच्ची हल्दी का रस मुंह में डालकर कुछ देर तक रखें। इससे कफ में काफ़ी आराम मिलेगा। इसके अलावा आप दूध में भी कच्ची हल्दी डालकर पी सकते हैं। नमक के पानी के गरारे। कफ और बलगम होने पर नमक और गुनगुने पानी से गरारे करने चाहिए। इससे गले का बलगम साफ होता है और कफ भी दूर होता है। आपको सुबह शाम पानी में 2 चुटकी नमक डालकर गरारे करने चाहिए। इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ये थे खांसी, बलगम और सर्दी से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू उपाय। तो दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।